हेलो फ्रेंड, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल किसान मेडिकल एंड आरोग्य क्लिनिक। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर आर के यादव। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक बहुत ही जाने माने और बहुत ही गुणकारी जो है हर्बल कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है डाबर हॉर्नेटस। वैसे तो आप लोग काफ़ी इस नाम से जो है वाकिफ़ होइएगा, क्योंकि ये बहुत ही मार्केटेड जो है, मार्केट में बहुत ही ज़्यादा चलता है ना। तो आइए हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं कि है क्या चीज़, इसके अंदर क्या कंपोजिशन है, क्या डोज है और कहाँ कहाँ इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग फोटो में देख पा रहे हैं, इसमें लिखा हुआ है कि डाबर हॉर्नेटस हर्बल खांसी की औषधि, जल्द आराम, बिना सुलाने वाला फॉर्मूला। ठीक है। तो इस नाम से आप समझ गए होंगे कि क्या है इसमें, मतलब प्योर हर्बल बेस्ड है प्रोडक्ट है। ठीक है। आइए तो इसमें कंपोजिशन की बात करते हैं। ठीक है, इसके अंदर क्या क्या कंपोजिशन है। तो इसके अंदर कंपोजिशन है, हनी है, तुलसी है, मुलेठी है, सुंठी है, बनप्सा है। ठीक है। हनी जो है, हनी मतलब शहद होता है ना। शहद जो है एक तरह से रिलीफ कफ एंड थ्रोट इरिटेशन, मतलब कफ से हमको राहत दिलाता है और साथ में जो है गले में जो खराश है उससे भी निजात दिलाता है। ठीक है। और तुलसी जो है वो एक एंटी टिश्यू की तरह काम करता है, जो कफ को जो है सप्रेस करने का काम करता है और खांसी का जो है खांसी को कम करता है। मुलेठी जो है वो सोर थ्रोट इरिटेशन, मतलब गले में जो खराश है उसको कम करता है। और सुंठी जो है वो कफ को पार्ट पार्ट में तोड़ता है और उसको एक्सपेल आउट करता है, बाहर निकालता है। बनप्सा जो है वो एक्ट एज ए एक्सपेक्टोरेंट, मतलब जो है कफ को एक्सपेल आउट, बाहर निकालने का काम करता है। ठीक है दोस्त। तो आइए हम इसको देखते हैं और आगे क्या क्या है इसमें। इसकी डोज की बात कर लें तो इसकी डोज में जो है, अगर आप चिल्ड्रन हैं तो 1 चम्मच जो है दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। और अगर आप एडल्ट हैं तो 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम जो है ले सकते हैं, और एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन, और डॉक्टर के सलाह के अनुसार ले सकते हैं। ठीक है। अब रहा बात कि भाई इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, कब कब यूज़ कर सकते हैं, है ना। तो इसको सूखी खांसी में भी आप यूज़ कर सकते हैं, बलगम वाली खांसी में भी यूज़ कर सकते हैं, और एक और बहुत इम्पोर्टेंट बात, आप इसको एज ए प्रेगनेंसी में भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। अगर कोई गर्भवती महिला यूज़ करना चाहे तो ठीक है, सेफ़ है उसके लिए, क्योंकि आपको पता है ये आयुर्वेदिक है, इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फिर भी अगर आप यूज़ करें ना तो डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही यूज़ करें। ठीक है। इसके अंदर और एक चीज़ आती है, हॉट सिप भी आती है। हॉट सिप जो है इसको आप चाय या गर्म पानी में या गर्म दूध में डाल के आप पी सकते हैं। ये भी जो है हमको इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है और हमें सर्दी से और कफ से भी निजात दिलाता है। ठीक है। इस तरह का बोतल इसके अंदर रहता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। इसमें लिखा हुआ है कि हर्बल कफ रेमेडी, फास्ट रिलीफ, नॉन ड्रॉसी फॉर्मूला, मतलब इससे नींद भी आपको नहीं आती है। अगर हम एलोपैथी दवाई की बात करें, जैसे बेनाडिल, कोरेक्स, ग्लाइकोडेनी, स्कोरिल डी प्लस, ये सब जो आती है तो पीने के बाद नींद आता है, पेशेंट का कंप्लेंट रहता है कि सर हमें नींद आ रहा है पीने के बाद। ठीक है। इससे आपको कोई नींद नहीं आएगा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आयुर्वेदिक की कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होती है। ठीक है दोस्त। और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो के पाने के लिए प्लीज़ मेरा जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। ठीक है। बस आज तक के लिए यहीं। जय हिंद।